हे गाइस व्हाट्स अप एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सब लोग को एक नया वीडियो में। तो गाइस आई वुड लाइक टू थैंक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, फ्रेंड्स, फैमिली एंड मोर ओवर बहुत सारे अननोन्स मेरे को बर्थडे पे विश किए थे, जो मेरे को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। सो थैंक यू सो मच। एंड इसके अलावा मैं एक और शौक देना चाहता हूँ, जो है मैं कल चंडीगढ़ निकलने वाला हूँ एंड आई हैव लॉट ऑफ पैकिंग टू डू। आई होप आप थंबनेल में देख ही लिए होंगे, बट एज पर वीडियो मैं अभी बता रहा हूँ, आई एम गोइंग चंडीगढ़ टुमारो। आप में से बहुत लोग ये जरूर सोच रहे होंगे कि अभी क्यों जा रहा है चंडीगढ़, इतना टाइम हो गया है। पर मैं बीटेक के बाद एमटेक भी चंडीगढ़ से ही कर रहा हूँ एंड एमटेक में हमें एक रिसर्च पेपर सबमिट करना होता है, जिसके बिना एमटेक खत्म नहीं होती। एंड वो रिसर्च पेपर सबमिट करने के लिए हमें 2 सेम देते हैं, जैसे कि थर्ड सेम और फोर्थ सेम। और मेरा थर्ड सेम ऑलमोस्ट मिड पे आ चुका है, तो हमें रिसर्च टाइटल ये सेम में सबमिट करना है और रिसर्च नेक्स्ट सेम में सबमिट करना है। बट हम क्या कर रहे हैं, एक ही महीने में वहां जाके फैकल्टी के पास रह के रिसर्च एक महीने में सबमिट कर देंगे, देन वी आर फ्री। एज मुझे जॉब भी मिल गया है एंड मोर ओवर मैं इंटर्न पीरियड पे हूँ, तो मेरे को थोड़ा फ्री टाइम है। मैं सोच रहा हूँ कि यही फ्री टाइम पे कॉलेज का काम निपटा लूंगा, सो दैट एक बार फुल टाइम होते ही मेरा सिर पे दो बर्डन्स नहीं होगा। एक बार काम निपटा लूंगा तो एमटेक का काम खत्म, फिर मैं अच्छी तरीके से जॉब पे फोकस कर सकता हूँ। सो फ्रेंड्स के साथ जल्दी से जल्दी चंडीगढ़ जाके फैकल्टी के साथ बैठ के उनका हेल्प लेके मैं जल्दी से जल्दी रिसर्च पेपर खत्म करने वाला हूँ। देखते हैं, टॉपिक भी मैंने सोचा नहीं अभी तक। बहुत लोग टॉपिक सोच के पेपर बनाना भी चालू कर दिया, सो आई नीड टू गो देयर एंड रैप इट अप एज सुन एज पॉसिबल। तो जाने के लिए आज बहुत सारा पैकिंग करना है, क्योंकि कल शाम को 5 बजे है मेरा फ्लाइट। सो लेट्स नॉट वेस्ट एनी टाइम, अभी फटाफट जाके अपना मील भी कर लूंगा। एंड आज वाइजाग में लास्ट वर्कआउट होने वाली है, इसके बाद ऑलमोस्ट 2 मंथ्स के बाद ही मैं यहाँ पे आऊँगा। तो तब तक आई थिंक आई वर्कआउट ओवर दैट। सो यहाँ पे सर के साथ ट्रैक्स में लास्ट वर्कआउट होने वाली है। सो फटाफट खाते हैं अच्छी तरीके से, क्योंकि वर्कआउट भी अच्छा करना है। लास्ट डे वर्कआउट बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करना है। बहुत चिल्ला रहा है रैक्सू। सो चपातीस, मैं 3-4 चपाती ले लूँगा एंड इसमें एक स्वीट भी है, जो मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, स्वीट। एंड मैं ये फ्रूट्स बाद में प्री वर्कआउट लूँगा। सो ये होने वाली है मेरा पहला मील। आज मैं ब्रंच जैसे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करूँगा, कॉज मैं वर्कआउट शाम को करने वाला हूँ, क्योंकि सर मॉर्निंग बिजी हैं, शाम को वर्कआउट हो जाएगा अच्छे तरीके से बोले थे। तो 8 बजे हम वर्कआउट करने वाले हैं आज। तो 4 रोटीज एंड एक स्वीट मेरा अभी का पहला मील है। इसको ब्रेकफास्ट मान सकते हैं, कॉज अभी 9:30 10 o'clock हो रहा है। सो या दिस इज अ ब्रेकफास्ट, सो लेट्स हैव इट। एज आई एम डन विद माई मील, अभी मैं पढ़ रहा हूँ HTML ट्यूटोरियल्स फॉर बिगिनर्स फ्रॉम कोड विथ हैरी चैनल। रिवीजन करने के लिए ये चैनल बहुत ज़्यादा सही है, क्योंकि 3 घंटे में पूरा HTML और CSS रिवाइज करवा देता है एंड इट्स लाइक वर्थ इट। तो मैं इससे पहले HTML और CSS कर लूँगा और इसके बाद थोड़ा वेब ऐप पेन टेस्टिंग भी सीखूंगा, सो दैट मैं अपना जॉब अच्छी तरीके से कर पाऊँ इंटर्नशिप के बाद। इंटर्नशिप में ना बहुत ज़्यादा टाइम मिलता है हमें सीखने के लिए, सो आई थिंक यूटिलाइजिंग दिस टाइम इज़ वेरी मच नीडेड फॉर मी नाउ। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं अभी ये चीज़ ख़त्म कर दूंगा। ऑलमोस्ट डन विद द पैकिंग, लाइक ये सब कुछ बैग में डालना है बस। सो मैंने 4 जीन्स लिया हूँ और 5-6 टी शर्ट लिया हूँ, कॉज मैं ज़्यादा टी शर्ट ही पहनता हूँ जिम के लिए, कहीं पे जाने के लिए टी शर्ट ही प्रेफर करता हूँ। एंड टॉवल एंड ये मेरा कैप है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होने वाली है, सो दैट। एंड 3-4 शॉर्ट्स लिया हूँ एंड वैसे ही 3-4 ट्रैक जिम के लिए एंड इनर वेयर्स 3-4, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड शर्ट्स मैं अभी के लिए 2 ही लिया हूँ और बाकी 2 अभी क्लीनिंग में है। शर्ट्स को मैं स्पेशली आयरन करके रखने वाला हूँ, सो शर्ट्स को बाद में रखूँगा अंदर, बट ये सब को रख दूँगा। वाइल कमिंग टू इलेक्ट्रॉनिक्स, मैं अपना लैपटॉप रख लिया हूँ, बट ये लैपटॉप चल नहीं रहा है, इसकी वजह से वीडियोस आ नहीं रहे हैं। एंड उसका रीज़न है ये वायर कट गया है। सो ये जितना भी ट्राई करूँ, जितना भी रिपेयर करूँ, ये चीज़ चल नहीं रहा है। सो मैं इसको लेके जाऊँगा और चंडीगढ़ में नया चार्जर खरीदूँगा। ऑलमोस्ट ये 3.5 से 4 तक आएगा चार्जर, एज़ पर मैंने ऑनलाइन देखा है। सो देखते हैं, ये चार्जर खरीदने के बाद ब्लॉग्स भी आने लगेंगे। सो मैं ये चार्जर भी लेके जा रहा हूँ एंड दीज आर माई डेलॉयट हेडफोन्स एंड
जो मेरे को काम के लिए हेल्पफुल हो वो मैं कल पैक करूँगा, जैसे कि मेरा फ़ोन चार्जर, वॉलेट एंड ईयरफोन्स एंड दिस लैपटॉप। बट ये सब चीज़ जो मेरे को अभी ज़रूरत नहीं है वो मैं पैक कर दूँगा, सो दैट कल मैं भूल ना जाऊँ कोई चीज़। आई एम ऑलमोस्ट डन विथ माई पैकिंग खत्म होते ही लाइक फ्लिपकार्ट या अमेजोन से हमें एक पार्सल आया है, वो है कीबोर्ड। सो लेट्स अनबॉक्स दिस। सो दिस इज़ द कीबोर्ड। ये कुछ स्पेशल एडिशन है, पता नहीं, मेरे भाई ने मंगाया है। सो इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। अकॉर्डिंग टू हिम दिस इज़ समथिंग रियली ग्रेट। देखते हैं डज इट रियली वर्थ और नॉट। इसका नाम क्या है? Gamdia something M6 in fact. चलिए ना पेड़ दी Gamdia नाम भी पता नहीं है इसको। सो लेट्स सी व्हाट इज़ द कॉस्ट ऑफ द कीबोर्ड। 4.8. इट्स ऑलमोस्ट 5,000 रुपीज़ कीबोर्ड। यहाँ पे लिखा होगा, आई थिंक सो। Gamdia's fan 5. Now you guess this, let me open. So finally this is the keyboard. Gamdias. Wow, nice. दैट वॉज अ क्रेजी वन। मेरे को लाइट कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा, अलग अलग ट्रांसिशंस थे लाइट्स के, बहुत बढ़िया था। लुक तो बहुत अच्छा था, बट 4,800 फॉर ए कीबोर्ड, इट्स ऑलमोस्ट 5,000 रुपीज। आई डोंट थिंक इट्स वर्थ इट, क्योंकि कीबोर्ड के सिर्फ कलर्स और लाइट्स चेंज करके, उसका टाइप ऑफ ट्रांसिशन चेंज करके चार्जिंग अबव 50%। बेसिक कीबोर्ड का प्राइस 1200 से 2000 तक आता है। इट्स ऑलमोस्ट 5000 विच इज नॉट एट ऑल वर्थ इट फॉर ट्रांसिशन एंड लाइट्स। तो इट डिपेंड्स टू पर्सन। उसको गैजेट्स पसंद है तो वी कैन नॉट डू एनीथिंग। सो लेट्स गेट बैक टू आवर टॉपिक। अभी मेरे को मील 2 करना है, क्योंकि अगर मील्स ढंग से नहीं करूँगा तो वर्कआउट ऑन पॉइंट नहीं रहेगा। एंड 10 बार इसलिए बोल रहा हूँ कि वर्कआउट ऑन पॉइंट रखना है, क्योंकि कल परसों में भी मेरा वर्कआउट नहीं हो सकता, क्योंकि ट्रैवलिंग में, उसके बाद वहाँ पे पीजी ढूंढने में मेरे को टाइम लग जाएगा। एंड 2 दिन का वर्कआउट नहीं होगा, मतलब आज ऑन पॉइंट वर्कआउट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो मील्स के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। लेट्स गो एंड हैव अ मील 2। माई मील नंबर 2 इज़ कर्ड राइस एंड चिकन। कल ट्रैवलिंग भी है, इसके लिए मैं कुछ हैवी नहीं खाने वाला हूँ। आज से थोड़ा ढंग से और लाइट खाऊंगा, क्योंकि कल ट्रैवलिंग में मेरे को कोई भी दिक्कत आना पसंद नहीं है। एंड मोर ओवर कर्ड राइस एंड चिकन इज़ वन ऑफ माई फेवरेट डिश, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट है एंड मोर ओवर टेस्टी भी। सो लेट्स गो एंड हैव दिस। आई थिंक आज मेरे लिए बहुत अच्छा दिन है, कॉज मेरे को चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से, एज यू कैन सी, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से मेरे को आया है एक सर्टिफिकेट ऑफ अचीवमेंट है कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए। हमारा यूनिवर्सिटी में एक्चुअली समर विनिंग कैंप करके एक विनिंग कैंप रखे थे 2021 में। उसमें आई थिंक एमटेक में 1-2 लोग आए हैं, उनमें से मैं एक हूँ। सो मेरे को ये सर्टिफिकेशन ऑफ अचीवमेंट भेजे हैं, और इसके साथ साथ हाउ टू सक्सीड एट इंटरव्यूज़ का एक बुक भी भेजा है। सो आई विल गो थ्रू इट, एंड मोर ओवर ये मेरे भाई के लिए यूज़फुल होगा, कॉज उसका अभी इंटरव्यूज़ होने वाले हैं, कॉज वो अभी इंजीनियरिंग 3rd ईयर में है एंड आई गॉट प्लेस। सो मेरे को ये इतना काम में नहीं आएगा, बट आई विल गो थ्रू इट। आई थिंक टुडे इज़ रियली गुड डे एंड दिस सर्टिफिकेट मेड माई डे। नाइस। थोड़ा फोल्ड हो गया आई थिंक सो आते आते, बट नो वरीज।
आई डोंट थिंक टुडे इज़ माई डे बिकॉज जितने बार भी किया हूँ उतने बार कुछ ना कुछ दिक्कत आया। पहली बार ये लग जा रहा था इस पे, दूसरी बार नीचे वाला लॉक लग गया, मतलब इसको ऊपर करते हैं ये नीचे गिर गया, उसकी वजह से दोनों बार ठीक से सेट नहीं हो पाया। सो फॉर टुडे आई लीव लेग प्रेस, मेरे से नहीं होगा भाई, बेकार के इंजरी नहीं लेना है। सो नाउ लेट्स गो फॉर लेग एक्सटेंशन। जितना हैवी वेट होगा उतना हैवी वेट पे जाऊंगा बिकॉज आज का फॉर्म बहुत ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि आई थिंक मे बी कल से मैं जिम नहीं आ रहा हूँ। लेट्स हिट सम 240 kgs। हार्ड वर्क ब्रो। आई एम डन विथ माई वर्कआउट। इफ पॉसिबल मैं कल सुबह आके पुश वर्कआउट कर लूँगा क्योंकि बहुत मज़ा आया।